दोस्तों 26 नंबर जिक्रिया एक्सप्रेस का जो रैग वॉशिंग लाइन जाने के बाद फिर वॉश करके इसे दोबारा से प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर लाया जाएगा। फिर ये दोस्तों 26 डाउन बनकर बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस बनकर फिर ये रवाना होगी जी मुल्तान से कराची के लिए। राइट टाइम 4 बजे और अभी वॉशिंग लाइन पर इसे लेकर जा रहा है जी HBU20 8317 सॉरी PHA20 8317।